पेशेंट बोलता है, डॉक्टर, घर के अंदर नाक बंद रहता है लेकिन फ्रेश एयर में बेटर लगता है। होम्योपैथी में ये एक इम्पॉर्टेंट सिम्टम माना जाता है। अगर स्नीजिंग, रनिंग नोज, नाजल ब्लॉकेज या एलर्जी फ्रेश एयर और ओपन एयर से बेटर हो जाए तो कुछ रेमेडीज हम कंसीडर करते हैं, जैसे इलियम सेपा, आर्स आयोड, कैलकेरिया आयोड, कैली आयोड, आयोडम, लेकेसिस, पल्सटेला, सल्फर। लेकिन सिर्फ एक सिम्टम देख के मेडिसिन नहीं दी जाती। पेशेंट की कंप्लीट केस हिस्ट्री, मॉडलिटी, नेचर एंड एसोसिएटेड सिम्टम्स भी इम्पॉर्टेंट होते हैं। हर एलर्जी सेम नहीं होती, इसलिए ट्रीटमेंट भी इंडिविजुअल होता है। फॉलो फॉर मोर होम्योपैथिक क्लिनिकल टिप्स। थैंक यू।